ये हमने मिंत्रा से एक जीन्स मंगाई है, हेयर एंड नाउ। 775 रुपये की हमको ये कूपन एडजस्ट करने के बाद पड़ी है। ये इसका ब्रांडेड टैग है, हेयर एंड नाउ स्ट्रेचेबल जीन्स। आप देख सकते हैं इसकी जो एक्चुअल प्राइस है 1099 रुपीज़, और ये हमको पड़ी है 775 रुपये में। बहुत अच्छी और सॉफ्ट जीन्स है। ये पॉकेट का पैटर्न भी जेन्युइन है, सॉफ्ट है, स्ट्रेचेबल है। बहुत अच्छी जीन्स है।